खुशामदीद दोस्तों, आज हम आपके मोटरसाइकिल का एक बहुत ही पेचीदा मसला हल करने वाले हैं। जब आप मोटरसाइकिल चलाते हैं तो आपको महसूस होता है कि मोटरसाइकिल आपके कंट्रोल में नहीं है, इसका बैलेंस आउट हो रहा है। तो ऐसे में हो सकता है आपकी मोटरसाइकिल के व्हील हब में बैरिंग लूज़ हो चुका हो। तो ऐसे में जल्दी से आपको ये परेशानी ख़त्म करना होगी, वरना ये किसी बड़े मसले का भी बायस बन सकता है। आइए जानते हैं कि कैसे आपका ये मसला हम हल करने वाले हैं। अच्छी वीडियोस दिखाना हमारे ज़िम्मे है, लेकिन आपके ज़िम्मे भी एक काम है। आपने करना ये है कि हमारी वीडियो को लाइक करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And दोस्तों, आप हमारी वीडियो को देखते हैं लेकिन अक्सर लाइक नहीं करते, तो काइंडली हमारी वीडियो को लाइक भी किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें। हमारी वीडियोस पाकिस्तान से ज़्यादा इंडिया में देखी जाती हैं, तो इसलिए जो भी हमारे इंडियन भाई हैं तो वो बता सकते हैं कि वो हमारी वीडियो अपने कौन से शहर में देख रहे हैं। दोस्तों, आप कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें, और आप हमें ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि हम आइंदा आने वाली वीडियो किस टॉपिक पे बनाएं। तो आज का हमारा मसला हल हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।